भोजपुरी की जबरदस्त गायिका कल्पना पटवारी इन दिनों अपने एक से बढ़कर एक गानों की वजह से छाई हुई है। वैसे देखा जाए तो कल्पना ने इंडस्ट्री को एक से बढ़कर एक हिट गाने दिए हैं और अब एक बार फिर कल्पना दिल के हाल को और भी ज्यादा बेहाल करने के लिए लेकर आ रही हैं बर्बाद। जी हाँ, दरअसल भोजपुरी एक्ट्रेस आम्रपाली दुबे ने सोशल मीडिया पर अपने अगले गाने का टीजर जो है उसे शेयर किया है, जो 15 तारीख यानी कि संडे की सुबह रिलीज होने वाला है, वो भी सौभाग्यवती एंटरटेनमेंट की तरफ से। इस गाने को कल्पना पटवारी ने अपनी बुलंद आवाज दी है और अब एक बार फिर अपने खूबसूरत से आवाज की जादू को छेड़ने के लिए कल्पना पटवारी ने पूरी तरीके से तैयारी कर ली है। इस टीजर में हमें तपन शर्मा जो हैं वो नजर आ रहे हैं आम्रपाली दुबे के साथ और साफ तौर पर हम देख सकते हैं कि भाई इस टीजर में एक्ट्रेस का दिल जो है वो पूरी तरीके से टूटा हुआ है, तभी तो आंखों में नमी और हाथों में शराब साफ तौर पर नजर आ रहा है। लेकिन कहते हैं ना कि टूटे हुए दिल का हाल कब तक छुप सकता है, कुछ ऐसा ही है इस गाने में आम्रपाली दुबे के साथ। अब ऐसी हालत में कल्पना पटवारी की आवाज़ जो है वो कहीं ना कहीं मलहम का काम कर रही है। वैसे देखा जाए फैंस जो हैं वो कल्पना पटवारी की आवाज़ को इस गाने में सुनने के लिए बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं, क्योंकि कल्पना पटवारी की आवाज़ का जादू कुछ ऐसा है कि मानो हर कोई इस आवाज़ को सुनते ही रहना चाहता है, चाहे भी क्यों ना, क्योंकि कल्पना की आवाज़ में वो जादू है जो मानो हर गाने को एक अपना ही रंग दे देती है, तभी तो उनके गाने बैक टू बैक हिट्स रहते हैं। तो क्या कहेंगे आप आम्रपाली दुबे के इस गाने के टीजर को लेकर, हमें कमेंट में ज़रूर बताएं और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। पूर्वांचल लाइव की ऐसी ही लेटेस्ट और चटपटी अपडेट्स और गॉसिप के लिए बने रहिए अपने फेवरेट चैनल पूर्वांचल लाइव के साथ।